वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक स्नीजिंग चैलेंज लेकर आई हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर पहले से ही थोड़ी सी चीजें लेके रख ली हैं जो स्नीजिंग के लिए यूज आएंगी। तो ये कुछ थोड़ी सी यहाँ पर चीजें हैं। ये मैंने यहाँ पर ले लिया है ये काला नमक, और ये यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, और ये काली मिर्च, और ये यहाँ पर ये दो सूखी मैंने ले ली है लाल मिर्च ले ली है, और यहाँ पर ये ले लिया ईयरबड्स ले लिया है, और इसका हैंकी ले लिया है। इसका यूज मैं लास्ट में करूंगी। अब मैं देखूंगी कि किस चीज से मुझे छींक आ सकती है या नहीं आ सकती। तो मुझे इन चीजों से ऐसी कोई वो तो नहीं है कि मुझे एलर्जी है किसी टाइप की, तो मुझे इन चीजों से ऐसी कुछ एलर्जी वगैरह नहीं है। तो चलिए ट्राई करते हैं हम किस किन चीजों से छींक आ सकती है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब चैलेंज। तो अब मैं सबसे पहले करूंगी काले नमक का यूज करूंगी। अब देखूंगी किस किस से मुझे छींक आ सकती है। मैं पूरा ट्राई करूंगी। अगर एक बार नहीं हुआ तो दूसरी बार भी मैं ट्राई करूंगी। तो चलिए इससे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले काले नमक से। कोई फर्क नहीं पड़ा इससे। अब मैंने दूसरा ले लिया है ये लाल मिर्च। इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो अब मैं करती हूँ ये ईयरबड्स का यूज करती हूँ। थोड़ा थोड़ा लग तो रहा है, अब देखते हैं क्या होता है। आ गई इससे फाइनली एक छींक आ गई। एक बार और ट्राई करती हूँ। दूसरे ईयरबड से करती हूँ अब। दो छींक हो गई। इसी से आ रही है, उनसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था।
इससे आगे इससे अच्छी खासी चीख आ रही है, तो 3 आ गई है। अब मैं हैंकी से ट्राई कर रही हूँ। ये हैंकी ले ली मैंने, इसका मैं ये बना लूंगी यहाँ पर। इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है हैंकी से। अब मैं एक बार इसे दोबारा और ट्राई कर रही हूँ। इनसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। और अब मैं यहाँ पर ये काली मिर्च का पाउडर, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अब ये दोबारा से लाल मिर्च, कोई फर्क नहीं पड़ा इन चीजों से, बस एक ईयरबड से पड़ा फर्क। अब इससे ट्राई करके देखती हूँ, अगर हुई तो ठीक है, नहीं तो अगर मुझे कुछ लगा तो मैं इसे निकाल दूंगी। इसे अजीब सा हो रहा है, इससे रहने देती हूँ। ये ईयरबड से अब दोबारा कर रही हूँ। इसी से आ रही है। अब जो चीजें मैं सामने लेकर आई थी, जिससे आई, मतलब जिससे आई मैंने उसी को दिखाया। ये नहीं कि मुझे ऐसा कुछ हुआ। इन चीजों से मुझे नहीं आई चीख तो नहीं आई, और मुझे बस ईयरबड से ही आ रही है, तो मैं आपको ईयरबड से ही दिखा रही हूँ। 4 हो गई। टोटल यहाँ पर 5 चीख आ ही गई मुझे। तो यहाँ पे मेरा ये चैलेंज कंप्लीट हो गया। तो मुझे मोस्टली ईयरबड से ही आई है चीख, और इन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ा। ये जो मैंने सारी चीजें ली थी, इन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ा। जो है मैंने आपको सामने करके दिखाया है, तो मुझे ईयरबड से ही चीख आई है।
तो ये था मेरा आज का चैलेंज। तो अगर आपको मेरा आज का चैलेंज अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।